आज दोस्तों हमारे पास एक सीलिंग फ़ैन आया है और ये जो सीलिंग फ़ैन है बहुत ही ज़्यादा चूँ चूँ की आवाज़ करता है। तो भाई पंखे के अंदर इस तरीके से जब आवाज़ आती है तो भाई पंखे के दोनों वायरिंग ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। तो आज हम पंखे के वायरिंग को बिना बदले इस पंखे की आवाज़ को बिल्कुल बंद करने वाले हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो भाई अगर आपके घर पर भी ऐसा पंखा है जो काफ़ी ज़्यादा चूँ चूँ की आवाज़ करता है तो इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो भाई यहाँ पर देखिए पंखे की बॉडी को हमें अलग करना होगा। तो भाई सबसे पहले इसके जो कनेक्शन है वो हमें निकालना होगा। और यहाँ पर देखिए पंखा जो है बिल्कुल सही चल रहा है, लेकिन चलने के बाद काफ़ी ज़्यादा चूँ चूँ की आवाज़ करता है। तो चलिए हम क्लिप को निकालते हैं और उसके बाद पेंचकस से इस पंखे के जो पेंच लगे हुए हैं बॉडी को अलग करते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है इस तरीके से। अगर आपके पंखे के अंदर समस्या आती है तो आप इसके ऊपर हथौड़ी को ना ठोकें, नहीं तो क्या है कि इसकी पीवीसी ख़राब हो जाएगी और आपका जो पंखा है वो भी यहाँ पर ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर हम पतले से पेंचकस की मदद से यहाँ पर हम पंखे की बॉडी को अलग कर लेते हैं। अगर आपका पंखा नहीं निकलता है बॉडी तो भाई आप हल्का हल्का इसको ठोक सकते हैं, लेकिन भाई आपको कोशिश करना है कि आप इसे आराम से बिल्कुल खोलें। तो यहाँ पर ऊपर का जो कवर है वो अलग हो चुका है। अब हम इस कवर को चलाकर देख लेते हैं कि भाई पंखे के अंदर कौन से कवर से आवाज़ आ रही है। तो भाई इसके भी अंदर हल्की हल्की आवाज़ आ रही है, लेकिन भाई नीचे का जो कवर है इसको चलाने पर बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। तो इसका मतलब है कि भाई ये जो नीचे का कवर है हमें इस कवर को भी निकालना है, क्योंकि बेयरिंग सबसे ज़्यादा इसी का ख़राब है। तो यहाँ पर देखिए कवर बिल्कुल अलग हो चुके हैं। अब यहाँ पर आपको एक पतला सा पेंचकस लेना है और हमें बेयरिंग की जो सील है उस सील को निकालना है। तो भाई ये जो तरीका है बिल्कुल फ्री में आपका जो पंखे की चू चू की आवाज़ है वो बंद हो जाएगी। तो यहाँ पर हमें दोनों कवर के बेयरिंग को निकाल लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे कि भाई इसके अंदर जो ग्रीस लगा होता है वो सूख चुका है, जिसकी वजह से पंखा हमारा चू चू की आवाज़ करता है। बस आपको मोबियाइल या ग्रीस का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको थोड़ा सा मोबियाइल डालना है दोनों कवर में और उसको चला देना है। तो यहाँ पर देखिए इसकी जो गोली हैं वो सूख चुकी हैं और पंखा जब गर्म होता है तभी दोस्तों इसका जो वायरिंग है चू चू की करना आवाज़ करना शुरू करता है। तो यहाँ पर मोबियल को डालने के बाद इसके अंदर आप ग्रीस लगा दोगे तो भाई ये आपका जो पंखा है वो सालों साल चलने वाला है। अब इसकी जो आवाज़ है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी और आपका जो खर्चा है वो भी यहाँ पर बच जाएगा, क्योंकि भाई अगर हम इसके बेयरिंग को चेंज करते तो भाई इसमें 400-500 रुपये खर्चा हो जाता, लेकिन भाई यहाँ पर हमारा बिल्कुल फ्री में ही पंखे की जो आवाज़ है वो यहाँ पर बंद हो चुकी है। और उसके बाद ग्रीस लगाने के बाद आपको मोबियाइल को लगाने के बाद अच्छी तरीके से पंखे को फिट करना है, लेकिन भाई फिट करते समय आपको ध्यान रखना है कि पंखे के ऊपर आप हथौड़ी ना मारें क्योंकि इस कंडीशन में भाई पंखे की जो पीवीसी है वो काफ़ी हीट होती है और इसको ठोकने से भाई क्या है कि भाई हमारा पंखा ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर हम इसे अच्छे से टाइट कर लेते हैं। पंखा देखिए बिल्कुल साइलेंट चल रहा है, कोई भी चिक चिक की ना तो कोई चू चू की आवाज़ है। अब दोस्तों इसके जो कनेक्शन है हम कर लेते हैं। कनेक्शन करना बहुत ही आसान है, दोनों कंडेंसर के जो कनेक्शन कर लेते हैं। लाल वाला वायर हमारा कॉमन है और हम एक लाल वायर पर मेन लीड का वायर और दूसरा ब्लैक वायर पर बांध देते हैं। तो भाई हम पंखे को चलाकर देखते हैं और यहाँ पर ये जो दोस्तों तरीका है बिल्कुल सही है। आपके पंखे की जो आवाज़ है वो यहाँ पर बंद हो जाएगी और इस तरीके से पंखे को एक ग्रीसिंग करना भी बोलते हैं। और यहाँ पर ये हमारा पंखा लंबे समय तक चलने वाला है। आपको ये जानकारी कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं।